आज हम आपके लिए लेके आए हैं kennex का अल्टीमेट पावर प्रोफेशनल ऑरेंज सीरीज़ का टूल लेके आए हैं हम आपके लिए। ये देख सकते हैं आप, मॉडल नंबर है इधर। तो अभी इसको अनबॉक्स करते हैं हम। इसको बोलते हैं आउटलेट पाइप। क्या बोलते हैं इसको? हाँ, ये जो पाइप रहता है इसको गन में लगाते हैं हम। आपको मिल जाएगा आराम से, पूरा एक ऐसा कारवीर घूम फिर के लगा सकते हैं। 8 मीटर का रहता है ये, फिल्टर रहता है ये। वो बोलते गन, घोड़ा क्या ऐसा, जिसपे तान दिया मार दिया, गेम खलास। इसका रहता है ना, लास्ट में बताएंगे हम आपको। इसको बोलते हैं मेन मशीन। ये प्रेशर का दिखाता है। इधर आपको किसी का भी शॉर्ट सर्किट नहीं होगा, काय के लिए इधर रबड़ का लगा हुआ है। इसका पावर देखने का खाली एक ही तरीका है, आपने देखा इसका पावर कैसा रहता है।